तो भाई आप लोग देख लीजिए, यहाँ पे बारिश हो रहा है, लेकिन मैं अपने डिसिप्लिन डे का जो सीरीज मेरा चल रहा है मैं उसको नहीं छोड़ना चाहता, क्योंकि मैंने आपसे वादा किया था। तो आज मैं इसी बारिश में पुशअप लगाऊंगा। कमजोरों को मैं बल बन के कंधा